Okay, so I will start my class today. And like what I said yesterday, that today we will talk about PCR. This is a particular topic which needs quite a good introduction. As you know, this PCR technique, this caused a revolution in molecular biology research. It caused a revolution. You can call them to be a revolution, because after this technique was discovered, people from even trace amounts of DNA from fossils, they could sequence the whole genome and everything from this PCR technique. So one DNA in 30 cycles, you can have 2 to the power 32 number of DNA molecules. Imagine the amount of amplification which can take place. 30 cycles of PCR. One cycle is one complete cycle of PCR. You do 30 cycles. In 3.5 hours, one strand of DNA it can make into 2 to the power of 30 DNA molecules. Huge. Absolutely huge. So therefore, it's important that so you could amplify DNA. Now this PCR was could be used for cloning. How cloning? How was this PCR? How can you use this PCR for cloning? For example, I take one cell from you. I just want to clone the human insulin gene. So, I just want to know. Tum log sab bandar ho ya insan ho? I just want to confirm. Isme koi bandar hai kya koi? No monkeys. Sab human. Yes, sir. Human. ठीक है. मतलब तुम्हारा DNA लूँगा तो human का DNA लूँगा तो confirm. ना बंदर का DNA आ जाएगा. बंदर का DNA नहीं आएगा ना. Sure. नहीं sir. ठीक है. Okay. So we agree that तुम लोग सब human हो. So तुम लोग का DNA लूँगा तो एक human का DNA लूँगा. Okay. So assuming that you people are human. Not monkeys. I take one cell, just one cell, एक छोटा सा blood sample या skin sample या hair sample ले लिया. Now I have got human biomaterial with me, and now I want to amplify the human insulin gene. Okay, I want to clone the human insulin gene in one of those plasmids, which I will transform in a bacteria. And then after transforming the bacteria, I'll produce lots of insulin, which I can package and I can eventually sell in the market. And it will benefit several people tremendously. It is going to benefit. So what do you do for that? So former times, how would you do it? Kitna DNA to tumko cut lena padega? You could not amplify this. Kaise karke? Kis tarah se human gene ko nikaloge? Now you have a technique. You use PCR. There is one forward primer, one reverse primer. They bind to maybe you need just one molecule of DNA. Ek cell mein kitna insulin gene ka copy hai? Batao. Koi bata sakte ho? Ek cell. Tumhara, main Samrin Fatma ka ek hair cell liya. Usme se kitna chromosome ka copy milega mujhe? Batao. बोल सकते हो एक सेल में कितना क्रोमोसोम रहेगा? क्रोमोसोम का एक इंसुलिन कितना कॉपी रहेगा? इंसुलिन का बताओ, कुछ भी बोलो. फ्रॉम वन सेल हाउ मेनी इंसुलिन कॉपी कैन यू फाइंड इन वन सेल? एक सेल. या आतिफ जाफर का एक हेयर से एक सेल लिया, जस्ट वन सेल. वन सेल में कितना इंसुलिन का कॉपी रहेगा? बोलो, कोई गेस करो. सर, ईच सेल हैज 46 क्रोमोसोम. हाँ, लेकिन इंसुलिन तो कोई एक क्रोमोसोम में है. कितना इंसुलिन मिलेगा कॉपी? सर, हेयर सेल में इंसुलिन कैसे मिलेगा? सर, हेयर सेल में इंसुलिन नहीं है तुम्हारा इंसुलिन का जीन. तुम्हारे हेयर सेल में इंसुलिन का जीन नहीं है.
मैं इसीलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि आई वॉन्ट टू क्लियर अ कॉन्सेप्ट तुम लोग का. सर टू यू आर ऑल योर सेल्स. तुम कैसे कैसे शुरू हुए हो तुम? वन सिंगल सेल जाइगोट है कि नहीं? एक स्पर्म और एक एग फ्यूज करके एक तुम बने हो. वन सेल डिवाइडेड टू टू सेल. टू दो से चार बना, चार से आठ बना, आठ से सोलह बना, सोलह से बत्तीस बना, बत्तीस से चौसठ बना. डू यू एग्री? एग्री कर रहे हो क्या? सो हर ईच सेल इज अ कॉपी ऑफ अनदर सेल. तुम्हारा कोई भी सेल मैं ले लू, इट्स गोइंग टू हैव दैट सेम 46 क्रोमोसोम्स लाइक मोनिशा टोल्ड. यस सर. सेम 46 क्रोमोसोम्स. सो समरीन तुम्हारे हेयर सेल का भी जो है ना, नीचे से सेल के रूट से मिलता है. हेयर में कोई सेल नहीं रहता है, हेयर सेल हेयर के रूट में रहता है. ईच सेल उसमें भी इंसुलिन जीन है. मैं पूछ रहा हूँ एक सेल में कितना इंसुलिन जीन का कॉपी है एक सेल में? इंसुलिन छोड़ो, कोई भी दूसरा जीन कितना कॉपी रहेगा? सर 46 नहीं रहेगा. तुम्हारा 46 क्रोमोसोम्स, हर क्रोमोसोम में इंसुलिन रहेगा? इंसुलिन सिर्फ एक जगह है, एक क्रोमोसोम में सिर्फ इंसुलिन का जीन है, एक ऑटोसोम में है. टू इज द राइट वन फ्रॉम योर फादर पैटर्नल क्रोमोसोम, वन इज द मैटरनल क्रोमोसोम. ठीक है, अपने बाप से एक क्रोमोसोम मिला, माँ से एक क्रोमोसोम मिला कॉपी. सो देयर आर टू, दो इंसुलिन का कॉपी मिलेगा तुमको एक सेल में, डिप्लॉयड सेल में. हैप्लॉयड में तो एक ही मिलेगा, डिप्लॉयड में दो मिलेगा. ओके, सो एक सेल समरीन का मैं ले लिया, उससे से उसको मैं कैसे क्लोन करूंगा? दिखेगा ही नहीं उसको. तुम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से काटोगे, फिर निकालोगे, तो कहां से? तो इट्स लाइक मतलब समुंदर में एक बूंद गिरा है, फिर समुंदर में मिक्स होके रखा है. अब तुम उस बूंद को ढूंढो समुंदर में, नहीं मिलेगा. नीडल इन अ हेस्टैक इंग्लिश वर्ड इज. तो पीसीआर का जादू देखो, वही दो जस्ट मेक अ प्राइमर स्पेसिफिक फॉर इंसुलिन, उस प्राइमर को एक्सटेंड करेगा. यू जस्ट गिव फॉरवर्ड प्राइमर, रिवर्स प्राइमर. एक सेल ऑफ समरीन फातिमा 30 साइकिल्स पीसीआर चलाओगे. एक साइकिल में क्या होगा? दो बनेगा चार. रूबी घोष, रूबी घोष, এই যে রুবি ঘোষ, তোমার একটা কথা বলছো. হ্যাঁ স্যার, নো না স্যার, বলো. হ্যাঁ স্যার বলুন. হ্যাঁ বলছি, তুমি আমার গুগল ক্লাসরুম জয়েন করো, আমার গ্রুপটা চেক করো, দেখো আমার সব ক্লাসরুম জয়েন করার কোড আছে. হ্যাঁ ওকে স্যার. সো ওহি জাস্ট ইউ হ্যাভ গট অনলি two copies. So we make a forward primer, reverse primer. One cycle. हाँ, दो था, दो से कितना होगा? चार बनेगा, डबल होगा. फिर दूसरा साइकिल चार आठ होगा, आठ सोलह होगा. इस तरह से 30 cycles will move. After 30 cycle you have 2 to the power 30 number of copies of DNA. एक मोटा सा बैंड मिलेगा तुमको DNA का. समरीन फातिमा का इंसुलिन का एक मतलब 2 to the power 30 कॉपी कर दूंगा, वो भी एक दो दो ढाई घंटा में. यू कैन डू इट. वन सेल ऑफ समरीन फातिमा, यू गेट दैट, यू गेट द सीक्वेंस. इंसुलिन मिला, फिर तुम उसको रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से डाइजेस्ट करो, प्लाज्मिड में जोड़ो, फिर क्लोन करो. इट इज सो इजी. सो आई गॉट, I clone Samrin Fatma's insulin into my vector and I put it in a bacteria, or Samrin Fatma ka
इंसुलिन तैयार हो रहा है एवरी डे बैक्टीरिया में, और फिर समरीन क्या किया, मार्केटिंग कर रहा है, अपना इंसुलिन को बेच रहा है, हजारों जिंदगी जिसको डायबिटिक है उसको सेव कर रहा है। कैन यू इमेजिन कितना हाउ पावरफुल दिस टेक्निक इज। Yes, नहीं तो तुम किस तरह से ये पर्टिकुलर जीन, मैं बोला टेक इंसर्ट जीन, ह्यूमन का ये जीन ले लो, ह्यूमन का वो ग्रोथ हार्मोन का जीन ले लो, टेक दिस जीन, टेक दैट जीन, मैं जस्ट बोल रहा हूँ किस तरह से लोगे, हाउ विल यू टेक इट, यू हैव टू डू अ पीसीआर, ठीक है ना, पीसीआर करके यू एम्पलीफाई दैट डीएनए, फिर देन यू कट, उसके बाद रेस्ट्रिक्शन एंजाइम कट कर, यू आर कटिंग इट, यू आर पुटिंग इट इनसाइड थिंग, यू हैव टू बी अ बिट केयरफुल, क्योंकि प्रॉब्लम का क्या क्या होता है ना, समटाइम्स देयर आर ऑफ कोर्स प्रूफ रीडिंग एंजाइम्स, ऑर्डिनरी थर्मो जो ये पॉलीमरेज एंजाइम जो लेते हो वो इट कॉजेज लॉट्स ऑफ एरर्स होता है, सो यू हैव टू हैव सम एंजाइम्स विद लेस एरर, जो कम एरर करता है, यू हैव टू टेक इट, these are the potential problems, so always usi bhi after cloning you have to sequence it also, that sequencing is also done by PCR nowadays, pehle hum log jab sequencing karte the we made a clone, fir apna clone ka sequence karna tha, itna bada bada matlab mere sar ke se leke mere pet tak itna bada bada kaanch ka plate banta tha, harmful बैंड एकदम कलर करके हम वापस आ गया, सॉरी गॉट डिस्टर्ब्ड, सुनाई दे रहा है? यस सर, यस मैं आप एक सेकंड होल्ड करो, आई एम जस्ट गोइंग टू माय मोबाइल का, अपना ये मोबाइल फोन के नेटवर्क से जा रहा हूँ, ये अपना कॉलेज का नेटवर्क अनरिलायबल है, गुड आफ्टरनून सर, गुड आफ्टरनून, आप कोई टेंशन नहीं है, सो इट इज सच, ये सीक्वेंसिंग भी पीसीआर से ही करते हैं, सो नाउ लेट अस टॉक अबाउट पीसीआर, the PCR process, बीस से चालीस साइकिल होता है, वन साइकिल में थ्री स्टेप्स रहता है, देयर आर थ्री स्टेप्स, फर्स्ट इज डीनेचुरेशन स्टेप, सेकेंड इज एनीलिंग स्टेप, थर्ड इज एक्सटेंशन और इलोंगेशन स्टेप, यू कैन यूज डीएनए पॉलीमरेज, देखो डीएनए को, डीएनए तो क्या है, इट इज कॉइल्ड, एग्री, डीएनए हेलिक्स फॉर्म में है, यस सर, हाँ हेलिक्स फॉर्म में क्या सब एकदम चिपका हुआ है, एग्रीड, तो उसको तुम हीट करोगे वो डीनेचर करेगा, वो खुल जाएगा, एक तरह से सिंगल स्ट्रैंड बनेगा, ठीक है, सो उसके लिए तुमको क्या कर, आइदर यू हैव टू ऐड High amount of alkali sodium hydroxide, sodium hydroxide denature करेगा, फिर कुछ देर बाद DNA को बर्बादी कर देगा, तोड़ देगा एकदम, it is going to destroy the DNA absolutely, you'll have no trace of DNA left NaOH से, so you have got one way to heat it, okay तुम heat किया 94 से 98 degree, 100 degree में पानी उबल जाता है, so at this temperature तुम्हारा जो नॉर्मल नॉर्मल डीएनए पॉलीमरेज विच यू हैव दैट वो भी डीनेचर हो जाएगा, वो भी बर्बाद हो जाएगा, ठीक है ना, होगा कि नहीं? हाँ सर, अंडा बॉयल हो जाता है तो,
अंडा को बॉयल होते हुए देखे हो कभी? यस सर। अंदर में लिक्विड थक थके जेली जेली लाइक मटेरियल होता है, लिक्विड जिसमें एक्टिव का जो है उसको बॉयल किया 100 डिग्री में, देन क्या बॉयल्ड अंडा मिल गया है ना? यस सर। तो सिमिलरली तो बॉयल्ड अंडा तो मर गया है, तो तुम अगर वो एंजाइम को बॉयल करोगे एट 100 डिग्री, डीएनए पॉलीमरेज को डीएनए पॉलीमरेज बॉयल्ड डीएनए पॉलीमरेज मिल जाएगा ना तुमको? यस सर। खाने के लिए शायद टेस्टी होगा, लेकिन आई डोंट नो द टेस्ट ऑफ पॉलीमरेज, लेकिन इट इज नॉट गुड। लेकिन एक इंटरेस्टिंग फैक्ट तुम लोग को बता देता हूँ, रॉजर क्रॉनबर्ग जो कि डीएनए पॉलीमरेज वन को ही डिस्कवर्ड पॉलीमरेज वन फॉर द फर्स्ट टाइम, ही हैड टू टेक समथिंग लाइक 10,000 लीटर्स ऑफ इकोलाई कल्चर, 10,000 लीटर्स ऑफ इकोलाई कल्चर, फ्रॉम 10,000 लीटर्स ही गॉट 100 something like 1 kg of 1 or 2 kgs, I don't exactly remember the amount, 1 or 2 kgs, something of that range of E. coli cells, rice, E. coli cells. From 1 or 2 kg of E. coli cells, he got 1 microgram, only 1 microgram of DNA polymerase 1. So, kitna culture banana padega, kitna ye karna padega to get 1 microgram of DNA polymerase. So the this was the original way by which he isolated it. He got the Nobel Prize. But when you heat it at 94 degree, kharab ho jayega. So molecular biologist dekhe in thermal springs, hot springs ke naam sune ho, hot thermal springs? Yes sir. Wahan pe मतलब ग्राउंड अर्थ के टेम्परेचर से ये सब गर्मी हो जाता है, लावा रहता है नीचे में। एट दैट हाई टेम्परेचर थर्मोफिलस एक्वाटिकस नाम का एक बैक्टीरिया रहता है, उसका जो वो इट लिव्स इन टेम्परेचर्स समथिंग लाइक 70-80 डिग्री टेम्परेचर में इट कैन सर्वाइव, ठीक है ना? सो व्हाट दे इट कैन सर्वाइव का मतलब क्या है? ऑल इट्स प्रोटीन्स कैन सर्वाइव, मतलब थर्मोफिलस एक्वाटिकस के जो अंडे होते हैं वो पानी में बॉयल नहीं होगा। दे फाउंड आउट उसका डीएनए पॉलीमरेज आइसोलेट किए हैं, फिर उसको ही उसको उसको ही सीक्वेंस उसको ही क्लोन करके और एक दूसरे बैक्टीरिया में टैक पॉलीमरेज डीएनए बनाया। तो दिस डीएनए पॉलीमरेज का नाम है थर्मोफिलस एक्वाटिकस, तो पॉलीमरेज का नाम है टैक पॉलीमरेज। हम लोग बात-बात में टैक पॉलीमरेज हम लोग बात करते हैं उसको। इट्स बेसिकली अ डीएनए पॉलीमरेज व्हिच कैन वर्क एट हायर टेंपरेचर। अब यू हैव अ पावर इन योर हैंड, व्हाट इज योर पावर? नाउ यू कैन हीट द डीएनए एट 94 डिग्री एंड योर डीएनए पॉलीमरेज इज नॉट गोइंग टू गेट डिस्ट्रॉयड और डीनेचर्ड। अब तुम आराम से स्ट्रैंड्स को हाई टेम्परेचर में डीनेचर करके खोल सकते हो। ये जो देखो, लुक एट द पिक्चर, डबल स्टैंडर्ड डीएनए है यहाँ पे, हीट किया वो दोनों सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए हो गया। नाउ उस मिक्सचर में यू ऐड अ फॉरवर्ड प्राइमर जो इस डायरेक्शन में बढ़ेगा एंड रिवर्स प्राइमर जो इस डायरेक्शन में बढ़ेगा, एक इस डायरेक्शन में एक उल्टा डायरेक्शन में, एंड दिस प्राइमर्स फॉरवर्ड प्राइमर एकदम उल्टा रहता है, मतलब ए रहेगा तो ऑपोजिट में उसका टी रहेगा, जी रहेगा तो सी रहेगा, रिवर्स प्राइमर भी वही रहेगा बट रिवर्स कॉम्प्लीमेंट्री। सो ये दोनों प्राइमर सीक्वेंस किया, प्राइमर का लेंथ होगा समथिंग लाइक 30 न्यूक्लियोटाइड्स जो कि मोर ऑर लेस 100% मैच करेगा। इसमें यू कैन डू मॉडिफिकेशंस, इस प्राइमर में यू डिजाइन सच दैट यू कैन इंसर्ट अ रेस्ट्रिक्शन एंजाइम घुसा दिया साइट। सोचो कितना पीसीआर इंपॉर्टेंट है। यू कैन नॉर्मली तुम क्लोन करना चाहते हो इको आर वन और हिंट थ्री, ये दोनों एंजाइम से काट के यू वॉन्ट टू क्लोन इन साइड अ वेक्टर जिसमें इको आर वन और हिंट थ्री साइट है, फाइन। अब तुम्हारा इंसुलिन जीन
तो तुमको तो इंसुलिन जीन के आगे और पीछे यू विल नॉट गेट इकोआर वन और हिंट थ्री साइड, शायद नहीं ना भी हो, देन व्हाट विल यू डू? कैसे किस तरह से तुम उसको काट के तुम क्लोन करोगे? कैसे यू कैन नॉट स्टिकी एंड कैसे बनाओगे जाके जुड़ जाए, दूसरा एंड बनेगा दूसरा एंजाइम से. और क्या गारंटी है कि जस्ट बिफोर योर इंसुलिन जीन देयर इज अ रेस्ट्रिक्शन एंजाइम साइट? नो गारंटी. यू कैन इंट्रोड्यूस ये प्राइमर में एक छोटा सा इक्वर वन साइट और एक साइड में रिवर्स में से हिंट थ्री साइट, यू हैव पुट इट इनसाइड, जस्ट यू हैव इनकॉर्पोरेटेड इट इनसाइड. नाउ वो एम्प्लीफिकेशन होगा, बाइंड करेगा, बीच में सिर्फ छह न्यूक्लियोटाइड इज नॉट मैचिंग, टोटल 30 है, तो 24 न्यूक्लियोटाइड, 12 आगे और 12 पीछे इक्वर साइट के, वो मैच कर रहे. इट इज गोइंग टू गो एंड बाइंड, बाइंड इधर बाइंड करेगा से इसके अंदर इक्वर वन साइट है और इसके अंदर एंट्री साइट है. इट इज गोइंग टू गो एंड बाइंड ओवर देयर. अब व्हेन यू एम्पलीफाई इट, तुम्हारा वो एम्पलीफिकेशन में एक कोना में इक्वर वन साइट रहेगा, एक कोना में हिंट थ्री साइट रहेगा. तुम अब आराम से काटोगे, यू विल गेट योर रिक्वायर्ड स्टिकी एंड, वेक्टर को काटोगे, यू विल गेट योर स्टिकी एंड, दोनों को लाइगेट कर दोगे एंड देन ट्रांसफॉर्म एंड फ्लो बन गया तुम्हारा इंसुलिन. इट्स गोइंग टू बी अ वंडरफुल मतलब एक्सपीरियंस अगर तुम लोग इसको सामने देख पाओगे तो. इफ यू गेट एन अपॉर्चुनिटी लेटर, डेफिनेटली गो टू अ गुड यूनिवर्सिटी जहां पे पीसीआर सिखाता है. सो डेफिनेटली स्टडी देयर. हम लोग के बीवी कॉलेज में अभी भी शायद पॉसिबल नहीं है, लेकिन होगा एक दिन. अपना जारका मैडम इज ट्राइंग हार्ड टू डू दैट. हो जाएगा एक दिन, देख लेते हैं, बट सो फार वी डोंट हैव इट. सो नेक्स्ट है डी नेचर करके अगर रखोगे 94 डिग्री में, इफ यू कीप इट, तो वे प्राइमर तो जुड़ेगा ही नहीं तुम्हारा डीएनए के साथ. इसीलिए टेम्परेचर को थोड़ा सा कम करना पड़ता है एट 50 to 65. ज्यादा कम करोगे तो इधर उधर जहां पे भी सिमिलरिटी मिला वहां पे लग जाएगा. तो थोड़ा सा गर्म होना चाहिए और ज्यादा गर्म नहीं होना चाहिए ताकि डीएनए बाइंड. सो 50 से 65, ज्यादा स्ट्रिंजेंट चाहिए तो 65, थोड़ा सा कम लिनियंस रहोगे तो 50 डिग्री. यू कैन डू दिस. तुम किए एनीलिंग, इसको बोलते हैं एनीलिंग स्टेज. मैं नॉर्मली स्टैंडर्ड है 55 में, अगर फर्स्ट टाइम ब्लाइंड करोगे तो 55 दे दो. तो कम हो जाएगा. तो अगर ज्यादा दो तीन बैंड आ गया जेल में तब तुम इसको स्ट्रिंजेंसी को इंक्रीज करके मेक इट 60 डिग्रीज. अब ज्यादा स्ट्रिंजेंट होगा तो एम्पलीफाई नहीं करता है, वो प्रॉब्लम्स है, देयर आर डिफरेंट प्रॉब्लम्स, बट लेट्स नॉट थिंक. नेक्स्ट होता है एक्सटेंडेड स्टेज. ये प्राइमर को इसके एक को दो बना लेके इस प्राइमर नीड्स टू बी एक्सटेंडेड. तो थर्मोफिलस एक्वाटिकस 72 डिग्री में परफेक्ट काम करता है. टैक पॉलीमरेज जो एक्सटेंशन करता है, इट डज इट परफेक्टली. तो 72 डिग्री में इलोंगेट कर रहा है. तो ये 30 टाइम्स होगा. वो आफ्टर वन साइकिल देखो दो बन गया चार एक साइकिल के अंत में. अब ये चार फील्ड में उतरेगा, चार बनेगा दो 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 दो, चार बनेगा आठ. फिर नेक्स्ट साइकिल तीन साइकिल में आठ बनेगा 16, फोर्थ साइकिल में बनेगा 32, 64, 128, 256, 512, ऐसे करके बढ़ता जाएगा. सो 30 साइकिल्स, यू विल हैव 2 to the power 30. जितना साइकिल लोगे 2 to the power 30 उतना साइकिल, दैट नंबर ऑफ कॉपीज यू विल गेट. सो दिस इज द बेसिक पीसीआर प्रोसेस, ठीक है ना. एंड दिस टाइप ऑफ एम्प्लीफिकेशन इज नोन एज एक्सपोनेंशियल एम्प्लीफिकेशन. Do you people have any questions? यही PCR पढ़ाना था तुमको. कोई questions है? हाँ बोलो सामरिन, बोलो question पूछो. सर जो इंसुलिन जो मार्केट में अवेलेबल होता है वो ऐसे PCR से ही बनाया जाता है. वो क्या अवेलेबल होता है मार्केट में? इंसुलिन. इंसुलिन को देखो अभी जब फर्स्ट टाइम कोई बनाया था, what they did,
फर्स्ट टाइम एक ह्यूमन का सेल लिया, मैं तो मजाक में तुम्हारा नाम लिया, हाँ, तो एक ह्यूमन का सेल लिया पीसीआर से, फॉरवर्ड प्राइमर इंसुलिन का फॉरवर्ड प्राइमर, रिवर्स प्राइमर इंसुलिन का रिवर्स प्राइमर लिया, ठीक है, उसको एम्पलीफाई किया, देन उसको एक क्लोनिंग प्लाज्मिड में इट वॉज क्लोन, फिर ये प्लाज्मिड को एक बैक्टीरिया में इकोलाई में ट्रांसफॉर्म कर दिया, फिर इकोलाई तो ओवरनाइट में, वो तो 20 मिनट में डबल हो जाता है, एक इकोलाई 20 मिनट में दो होता है, 40 मिनट में चार होता है, करके तुम ओवरनाइट अगर ग्रो किया तो पूरा इंसुलिन भर जाएगा कल्चर में, फिर उसको इंसुलिन वो सेल को फाड़ के या फोड़ के जो भी बोलो वो इंसुलिन तो बाहर आ जाएगा, है ना, उसी को प्योर प्यूरिफाई करके मार्केट में बेच दिया, मतलब बैक्टीरिया ने इंसुलिन बना दिया, ह्यूमन का जीन से वो इंसुलिन, ह्यूमन इंसुलिन अपना मटेरियल लेके बना दिया, इसी को तो मार्केट में मतलब मिलता है, यही मार्केट में मिलता है, स्टार्ट हुआ था पीसीआर के लिए। ओके, एनी मोर क्वेश्चंस? नहीं तो आज बाय बाय इस वीक के लिए, छुट्टियों के बाद मतलब तुम लोग के छुट्टी है, हम लोग का एग्जाम ड्यूटी, उसके बाद हम लोग फिर मिलेंगे, ठीक है? ओके सर। हाँ बोलो क्वेश्चन का दिनेश, क्वेश्चन? नो सर, अब पढ़ेंगे, अगर कुछ समझ नहीं आएगा तो पूछ लेंगे। डेफिनेटली डेफिनेटली, यस सर। सर अटेंडेंस, अटेंड